फारसी अदब से कहा जाता है कि एक दिन भेड़िए और गधे में घास के रंग पर इख्तलाफ हो गया गधे ने कहा घास का रंग पीला है लेकिन भेड़िए ने कहा घास का रंग सब्ज है उन्होंने आपस में इस बात पर बहुत बहस की और किसी नतीजे पर ना पहुँच सके और आखिरकार उन्होंने जंगल के बादशाह के पास अपना मुकदमा लेकर जाने का फैसला किया मुकदमे के दलाल शुरू हुए सब ने अपने अपने दलाल दिए और जब फैसला सुनाया गया तो हर कोई इंसाफ मिलने के लिए बेताब था लेकिन शेर ने सजा सुनाकर सब लोगों को मायूस कर दिया शेर ने भेड़िए को एक माह कैद की सज़ा सुनाई दी और गधे को बड़ी कर दिया गया भेड़िया ने मिलामत करते हुए कहा जनाब आली क्या घास का रंग सब्ज नहीं शेर ने कहा हाँ सब्ज ही है भेड़िए ने कहा फिर जब मैंने कोई गलती नहीं की तो आपने मुझे सजा क्यों सुनाई शेर ने कहा यह सच है कि तुम्हारी बात दुरुस्त है लेकिन तुमने ग़लती की जब तुमने गदे से इस मसले पर बहस की इसलिए मैंने तुम्हें कैद करने का हुक्म दिया है ताकि तुम अपनी गलती पर गौर करो किसी ऐसे शख्स से बहस करना जो अकल ही ना रखता हो और ना कुछ समझना चाहता हो वो गुफ्तगू करने के लायक ही नहीं इसे कुछ समझाना या बताना सरासर हमाकत और वक्त का जिया है